Here everyone, today we got a Nokia 3 phone with us which is LCD broken and we need to change the battery also. I got both of the things new. अस्सलाम वालेकुम जी, आज हमारे पास Nokia 3 है और हम इसकी स्क्रीन और वो बैटरी बदलेंगे। आज मैं एक तजर्बा कर रहा हूँ कि दोनों ज़ुबानों में इसको रिकॉर्ड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसका बैक कवर उतारेंगे जो कि क्लिप्स के साथ जुड़ा हुआ है। तो यहाँ से चारों तरफ अगर आप ये आसानी से उतर जाएगा अगर पहले खुला हो तो। So first of all we going to try to change to open the back cover which has clips all around, and it's not that difficult if it has been opened before. Then you can see the battery and the screws all around. The battery is with the clip over there, so we need to open this cushion there, that plastic cover there, and at the bottom also for so we can release the LCD and other stuff. तो बैटरी जो है जी वो क्लिप के साथ लगी हुई है इस कवर के नीचे। इस कवर को हम उतारेंगे, चारों तरफ इसके स्क्रू हैं और नीचे से भी उतारना पड़ेगा क्योंकि मेरा ख्याल है कि LCD जो है वो ऐसे घूम के जाती है आगे की तरफ। तो अभी मैं ये सारे स्क्रू उतारूँगा। कोशिश करूँगा कि वीडियो जितनी छोटी बन सके बनाऊँ। I'll try my best to make the video as small as it is possible. Once all the screws are out, we can pull this thing up, which shouldn't be a problem. There is one screw left I didn't see. जब ये सारे स्क्रू उतर जाएंगे तो इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए इसको उतारने में। After removing all the screws, we just pull it up. It also has clips 1, 2 there. तो स्क्रू उतारने के बाद आप ट्वीज़र की मदद से या वैसे इसको ऊपर उठा लीजिए, इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए। Then we going to release the battery connector so it can switch off. अब हम इसका बैटरी कनेक्टर उतारेंगे ताकि फ़ोन ऑफ हो जाए। हमने बैटरी भी बदलनी है। And now you can see the LCD flexi is going underneath this, so we'll remove it also. अभी हम इसको उतारेंगे ताकि जो LCD का कनेक्टर है वो इसके नीचे से ही होके जा रहा है। तो ये उतर गया, ज़रूरत तो नहीं लग रही थी लेकिन फिर भी उतार लिया। It wasn't necessary but I thought that it was going down from there, so we'll release it also. It's been replaced before, so that's why it wasn't that difficult. इसकी किसी ने पहले भी LCD बदली है जी, उस वजह से इतना मुश्किल नहीं था। अब हम इसको फ्रंट से थोड़ी सी हीट देंगे और इसको उतारेंगे। Now I'm going to heat it up from the front and remove the LCD quickly. For heat, if you have your hot gun, hot air station, then it's 280, and if you have your heat gun, then you can use medium to high or medium to low. अगर आपके पास हॉट एयर स्टेशन है तो 280 पे इसका दर्जा हरारत रख के इसको चारों तरफ से हीट दें, और अगर हीट गन है तो मीडियम से लो या मीडियम से हाई पे रख के दें। इसको 2-3 मिनट के लिए काफ़ी है। अभी मैंने इसको गर्म कर लिया, तो ये इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए इसको उतारने में, लेकिन ये टूटी हुई है बहुत जगह से। सो फिर भी हम एहतियात करके इसको उतार लेंगे और इसको साफ़ करेंगे साइडों से, ताकि जब हम नई LCD लगाएं तो वो आसानी से अपनी जगह पे बैठ जाए। I have heated enough so it can come out easily. We're going to clean the sides so we can put the new LCD. It comes out in pieces, and we're going to clean all the leftover so we can paste the new glue and the LCD nicely. चारों तरफ से इसको मैं साफ़ करूँगा, दूसरी साइड से भी साफ़ करूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें मट्टी है। तो आप भी इसको फ्रंट से साफ़ कर लीजिए और बैक से भी कीजिए, जो प्रॉपर कीजिए फिर ताकि इसके ऊपर ग्लू आसानी से बैठ सके। So I'll just take a leave for a few minutes now. So I did clean it nicely. I had to use a thinner to clean it because this glue wasn't coming off all around. I did clean it here as well. One thing I want to mention here, if you're using any thinner or spirit or anything liquid, just please don't forget to remove the camera. There is a camera rubber also, and look after that also, it fits in here. Then remove the front camera and cover your proximity sensor or light sensor with it, so when you're using the thinner or any liquid,
it doesn't make it blur because it damages the lens and all those kind of things. तो मैंने इसको जी क्लीन कर लिया. मैंने थिनर यूज़ किया था क्योंकि ग्लू नहीं था उतर रहा, और सारे तरफ से मैंने इसका बैक कवर और ये भी इसका बैक कवर, ये भी वाला, और सारा कुछ साफ़ कर लिया. मैंने थिनर यूज़ किया था. थिनर यूज़ करते वक्त इसका फ्रंट कैमरा उतार लीजिए क्योंकि इसका लेंस जो है उसको ब्लाइंड कर देगा और ये ब्लर आएगा. एक दफ़ा मैं पहले ये गलती कर चुका हूँ, इसलिए आपको बता रहा हूँ. और इसका जो सेंसर है इसको भी आप थोड़ी सी टेप लगा के इसको कवर कर लीजिए और उसके ऊपर हाथ रख के इसको साफ़ कीजिए ताकि वो लिक्विड अंदर ना जाए. और ये रबर है, इसका भी ध्यान रखिएगा. ये इसका एक गिर गया था नीचे, मैंने नहीं देखा था, मुझे बाद में अंदाज़ा हुआ कि ये नीचे गिर गया. तो ये चीज़ें छोटी छोटी जो हैं ये बाद में प्रॉब्लम करती हैं. अब हम इसमें LCD लगा के इसको टेस्ट करेंगे क्विकली. So now that we have connected the LCD, I still did not put the glue. I'm going to put the new battery there also, connected here, and quickly switch it on and test it. Let's keep moving. So I'm gonna put double tape underneath it so it can stick to it properly. A little bit of glue. अभी मैंने इसकी LCD लगा दी है इसको. अभी हम इसकी नई बैटरी लगाएंगे. ये हिलती रहती है बार बार, तो इसके नीचे थोड़ा सा ग्लू या डबल टेप लगाऊंगा ताकि ये स्टिक हो जाए प्रॉपर. फिर इसको ऑन करके इसको टेस्ट कर लेते हैं और फिर इंशाल्लाह ताला ये रेडी होगा और इसको फिर हम बाकी ग्लू वगैरह लगाएंगे. अभी मैंने इसको ग्लू नहीं लगाया फ्रंट पे. I forgot to show you how the LCD goes in. It's very simple. मेरा ख्याल मैं भूल गया LCD दिखाना आपको कि कैसे जाएगी. तो अभी ये क्यों उतर रहा है भाई, ये इसको हम ये LCD का जो है मेन कनेक्टर इस होल से गुजारेंगे और ये यहाँ फिट हो जाएगी. इजी है, कोई इतना डिफ़िकल्ट नहीं है. इसको कनेक्ट कर दें. You're going to connect the connector, and now I'm going to put the double tape, which is this one. डबल टेप लगाएंगे थोड़ी सी ताकि ये बैटरी को सपोर्ट कर सके. थोड़ा सा पीस यहाँ पे और थोड़ा सा पीस यहाँ पे. अभी मैंने इसको बैटरी लगा दी. पीछे से ये कवर रखना पड़ा. ये बैटरी का कनेक्टर ये बहुत ज़्यादा ढीठ किस्म का था, बार बार उतर जाता था, तो इस वजह से मैंने इसको वो थोड़ी सी टेप भी लगा दी और ये कवर रख के एक स्क्रू लगाया. इसको टेस्ट करने LCD को, बाद में इसका प्रॉपर इलाज करेंगे. Now that I've put the LCD there, I had to put a sticker a little bit of there and a screw with the back cover so I can hold it properly. This battery is very stubborn. I found it with great difficulty. From past 2-3 months I've been looking for these batteries and it wasn't available, so it came now only in the market. Hopefully it will work. Let's test it. ये बैटरी बड़ी मुश्किल से मिली थी जी मुझे. 2-3 महीने हो गए मैं ढूंढ रहा था इस बैटरी को, इस पर्टिकुलर फ़ोन के लिए नहीं, पहले भी चाहिए थी किसी कस्टमर को. उसको भी पूछ लेंगे अगर चाहिए होगी. ये बार बार क्लिप उतर जाता है तो इस वजह से मुझे वो टेप लगाना पड़ा. इसका पासवर्ड भी है, सो हम इसको सिर्फ ऐसे ही चेक कर सकते हैं. 0 वापस जाएंगे, फिर खोलेंगे. ओ भाई, और एमरजेंसी कॉल में जाएंगे. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. This has a password, so we cannot check it full. We'll test it like that and all that emergency call and stuff. So it looks alright. Now I'm going to close it from the back and put the glue here. अभी इसको मैं बंद करूँगा पीछे से प्रॉपर तरीके से. वो बैटरी वाला प्रॉब्लम जो इसको हल करने की कोशिश करता हूँ, यहाँ कुछ रख दूँगा. अगर आपके साथ भी ऐसा हो तो इसके ऊपर वो सॉफ्ट डबल टेप एक और मिलती है जो कवर्स वगैरह में आती है, वो लगा दीजिए और जब स्क्रू लगाएंगे तो ये इसको होल्ड कर देगी. If you have the similar problem with the battery, then put that soft double tape that comes in usually old face covers. You put there and then put the screws. It will hold it properly. Double tape underneath it so it can tighten it more. Now I'm going to put the screws and then I'll put the glue. So now I'm going to put all the screws back. अभी मैं सारे स्क्रू वापस लगा दूंगा. इस जगह पे मैं इसको पॉज कर दूंगा. I'll pause the video a bit. अभी मैंने सारे स्क्रू लगा दिए. अब मैं इसके आसपास ग्लू लगाऊंगा चारों तरफ ताकि इसका कवर भी सही तरीके से बंद हो जाए. 2 इसके जो हैं वो बैंड हुए हैं, वो टूट जाएंगे इसको सीधा करने के चक्कर में, इसलिए ग्लू लगाएंगे. 2 इसके क्लिप जो थे वो बैंड थे. And now I'm going to put the glue all around and put the back cover because I removed that double sticky tape and 2 clips were broken, so that's why I'm going to put some glue. I'm going to pause here so I can put the glue.
So once the glue is all around, just put the back cover. चारों तरफ ग्लू लगाने के बाद अब इसके ऊपर बैक कवर लगा दीजिए. मैं इसको रबर से कवर करूँगा थोड़ी देर में. I'll put rubbers around it so then it can stick proper. Now I'm going to put the glue in front so we can close the phone. मेरी आदत है कि मैं बाद में लगाता हूँ ताकि LCD चेक कर लूँ, बिठाने में अगर तकलीफ़ हो रही हो तो वो सारी चीज़ें जो है वो पता लग जाए. I have this habit that I connect the LCD and later on I put the glue. In that case I can check the LCD and also if there is any fitting that I can do it. Once you put the glue then you can't, you see it starting holding it. अगर आप इसको ग्लू लगा देंगे और फिर बंद करके तो दोबारा चेक करेंगे तो फिर ये आप इसकी एडजस्टमेंट नहीं कर सकते. तो अभी मैं ऑल अराउंड इसके ग्लू लगा दूंगा यहाँ पे साइडों पे चारों तरफ. पॉज करूँगा. यू कैन सी ऑल अराउंड द ग्लू here as well. I'm going to adjust it. I prefer putting the rubbers around it. Reason behind it that then you don't put unnecessary pressure on the LCD's edges, and you know some LCDs they, if you put those clips things, they break. You put maybe too much pressure and it breaks. So yeah, I'll put rubber around it. मैं इसके चारों तरफ रबर लगाऊंगा. मुझे आदत है रबर लगाने की इस वजह से कि वो आप क्लिप जो अगर वो आपके पास हैं तो लगा सकते हैं अगर आप कंफर्टेबल हैं. लेकिन उससे होता क्या है कि सम टाइम जो एजेस हैं, जो इस तरह की रिबन वाली LCD होती है जो ऐसे नीचे से हुक करती है, सम टाइम वो थोड़ी सी स्पेस आ जाती है जैसे इसमें आ रही है, तो फिर आप उसके ऊपर अननेसेसरी प्रेशर डालते हो तो सम टाइम LCD टूट जाती है. तो इस वजह से मैं रबर्स ही लगाता हूँ. जब ये चारों तरफ से बैठ जाए तो इसको रबर लगा लीजिए या अपने वो क्लिप लगा लीजिए. मैं तो रबर ही लगाऊंगा. ले जाइए, हमारा फ़ोन तैयार हो गया. Nokia 3 की LCD हमने बदली और बैटरी बदली. तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. मुझे सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत है यार. वॉच टाइम मैं इसलिए नहीं अभी मांग रहा, मेरे सब्सक्राइबर ही नहीं है पूरे. तो प्लीज़ मेहरबानी फरमा के इसको सब्सक्राइब करें. नाउ आवर फ़ोन इज़ रेडी. I'll clean it later on, the excess glue. So now you can put all the rubbers. This is how we change LCD and battery on Nokia 3. Please subscribe my channel. I need subscriptions. I'm not asking yet for watch time and stuff. Please, I need subscription. Please help me to get my subscription. Thank you very much. Until next time, goodbye. अगली दफ़ा के लिए जी अल्लाह हाफिज़. फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नए फ़ोन के साथ. तो ये था जी Nokia 3 का LCD और बैटरी रिप्लेसमेंट.